And a very warm welcome, respected CDO sir, Sameer Rastogi ji, and all the participants, all the senior dignitaries who have joined today's webinar. A very warm welcome. And to the faculty for today, Mr. More ji, again a very warm welcome to you to RCF on this occasion. And if you speak about today's day, it is right. Said and quoted by our Prime Minister, Honorable Prime Minister, that unity is power, unity is strength, unity is progress. United, we will scale new heights. And we, when we speak about unity, the person who comes to our mind is none other than Sardar Vallabhbhai Patel. And today, which is 31st of, we celebrate the Rashtriya Ekta's National Unity Day. And just right in our organization also, we undertook the pledge on the Rashtriya Ekta Divas. Today is a very important day, and 31st October, which is celebrated as the Rashtriya Ekta Divas, marks as the birth anniversary of Sardar Vallabhbhai Patel ji, who is known as a man of high integrity. Coming to the today's topic, Ambulance Awareness Week, which is celebrated from 27th October to 2nd November. And today's webinar is organized as part of the Vigilance Awareness Week. Before we introduce the faculty and before we speak about today's topic, which is general vigilance, I would request our CVO sir, Sameer Rastogi ji, to kindly share your thoughts and provide some guidance about today's topic on general vigilance so that we as participants also get a lot of learning through your input, sir. Sameer Rastogi ji. Good morning, Mr. More and friends from RCF. It is indeed a pleasure to be present in the webinar today. Coming to the topic of general vigilance, as I see, vigilance is being aware of happenings around us. The second issue about it is that we should feel concerned if something goes wrong, and we have to feel bad about it even if we don't have a stake, direct or indirect, in it. Once we find something wrong happening around us, then we need to raise our voice for a corrective action, and we have to ensure that no repeat of that wrong action takes place. Now, this entire chain of general vigilance fails when we feel that the loss is not directly affecting us. And unfortunately, this insensitivity to a loss increases when the money involved is public money. Now, this alienation with our government is one of the cause of poor governance in our country, because the citizens have not been able to exercise their right to be vigilant about it. Occasions like the Vigilance Awareness Week that we are celebrating give us an opportunity to reflect on our actions and identify our shortcomings. One other way is to learn from experience of others. I am glad CMDC has invited Mr. More of Mazagon Docs to share his views. His views become more relevant and easily replicable as he is also working in a PSU like ours. I hope all participants will benefit from the session and convey my wishes for a successful session. I welcome Mr. More once again for delivering his lecture. Thank you very much. Thank you, CDO sir, Rastogi sir, for sharing your thoughts and rightfully speaking on the topic about general vigilance, about preventive vigilance. So as we know that today's session is organized as observance of the Vigilance Awareness Week, and this, the basic objective is the approach by the Commission, where a key strategy is to encourage all stakeholders to collectively participate in the prevention of and the fight against corruption, and to raise public awareness regarding the existence, causes and gravity and the threat posed by corruption. So today we have with us Sri More sir. A very warm welcome to you, sir, on this platform, and to share your thoughts on today's topic, which is general vigilance. Before I invite you to speak on this topic, I would quickly go through your credentials. So Mr. Vivek S. More is basically a civil engineer, and he's currently working in the Mazagon Dock Limited in the Vigilance Department.
and is performing the task of as a vigilance officer in accordance with the guidelines issued by the CDC. He has got more than 14 years of professional experience in handling major infrastructure projects, contracts involved in multidisciplinary tasks in various disciplines of Mazagaon Limited. And before joining Mazagaon Dock, he was also associated with MNCs like LG Electronics, Tata, Auto Comp System. So he has got a vast experience of an MNC along with working with Mazagaon Dock. He's also accredited as an arbitrator cum mediator from the Indian Institution of Arbitration and Mediation, the only institution in India recognized by International Mediation Institute. And he has recently been appointed as an assessor for the Samanvay 2020 mediation and negotiation competition, which was held at the D.Y. Patil College of Law. And he has been nominated and currently working as the Hindi coordinator of Vigilance Department. And he has also, to his honors, a lot of gold medals and commendation letters for his excellent performance by various organizations. So with this short introduction, I once again welcome our facilitator today, Sri Vivek Moreji, to kindly appraise us and facilitate us on this today's topic, which is on general vigilance. Thank you, sir. Namaskar. Namaskar, sir. माझगाव डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड के सतर्कता विभाग एवं मुख्य सतर्कता अधिकारी इनकी ओर से मैं आप सभी को सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2020 का शुभकामनाएं देता हूं। जैसे कि स्पीकर अभी जो बात किया है उन्होंने ऐसा ही बोला है कि इट इज अ कोइंसिडेंस कि आज सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का जयंती दिवस भी है और राष्ट्रीय एकता दिवस भी है। ये एक कोइंसिडेंस है कि इसी एक शुक्र अवसर पर मैंने जो मेरे 2.5 साल के करियर में विजिलेंस करियर में जो कोई नॉलेज एक्वायर किया है वो मैं आपके साथ शेयर करूं। सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहूंगा आरसीएफ के प्रबंधन को, अध्यक्ष एवं प्रबंधन निदेशक मुख्य सतर्कता अधिकारी श्री रस्तोगी सर कि जिन्होंने आज इस सतर्कता जागरूक सप्ताह के अवसर पर जो कोई वेबिनार, उनका शायद ये तीसरा या चौथा वेबिनार है, उसका उसके लिए मेरे को एक मेरा जो ज्ञान है आपके साथ शेयर करने के लिए उन्होंने एक मेरे को अपॉर्चुनिटी दी। उसके लिए सबसे पहले तो मैं श्री सरस सोनोने साहब का आभार प्रदर्शन करूंगा कि उन्होंने मेरे से बात करके मेरे को आपके साथ मेरा नॉलेज शेयर करने के लिए काफ़ी सारा प्रयत्न किया। तो अभी मैं मेरा जो प्रेजेंटेशन ये जनरल अवेयर विजिलेंस है उसके बारे में शुरू करने के लिए सबसे पहला जो एक आई विल स्टार्ट विद द फेमस कोट बाय द ग्रेट ग्रेट पर्सनैलिटीज ऑफ द इंडियन इंडियन पॉलिटिक्स दैट इज नन अदर देन श्री महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी का कोट है, ऑन दिस अर्थ देयर इज इनफ फॉर एवरीवन्स नीड बट नॉट फॉर देयर ग्रीड। इसका मतलब एकदम सही है। हमारा जो देश है अखंडता में एकता जिसको कहा जाता है, इसमें इतना बड़ी आबादी के देश में सबके लिए जीने के लिए जो बेसिक एमिनिटी चाहिए वो सब कुछ है, लेकिन बस उनके लालच के लिए नहीं है। तो ये सब हमको समझना चाहिए कि ये इज अ वेरी गुड लाइन स्टिपुलेटेड बाय श्री महात्मा गांधी। टू बिगिन विथ व्हाट आई एक्सपेक्ट फ्रॉम द व्हाट यू विल गेट आउट ऑफ दिस प्रेजेंटेशन एंड द ट्रेनिंग प्रोग्राम इज दैट यू विल एबल टू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ विजिलेंस, जेनेसिस ऑफ विजिलेंस, jurisdiction, composition, what is CTEO, Chief Technical Examiner Organization, what are the roles and duties and responsibilities of CVOs and Vigilance Department. You will be able to understand what is the vigilance clearance, why vigilance clearance is required and at what locations, what is the ODI, Officers of Doubtful Integrity, agreed list. Then we'll have a little bit about the principle of natural justice, then CBI, we'll have a Sri Saras Sonone sir has already shared with me the CDA rules, the property returns forms and the relevant things which are relevant to this today's topic. So we'll have a discussion on these topics also pertaining to the property return and the whistleblower policy, CDA rule, etc. So to begin with, I will start with the concept of vigilance. What is the function of the state or union is that to maintain the law and order in the country, to see to that the any person who is on the public position he will not indulge into misuse of this position, and this can only be achieved only
when you are vigilant or watchful, वो सब चीजें जो है संघ का कार्य जो हम लोग अभी मैं आपसे बात किया, ये जो कार्य जो होते थे पहले जो हमारे, मैं अभी थोड़ा आपको प्री इंडिपेंडेंस के पहले लेके जाना चाहता हूँ, जहां पर हमारे यहाँ पे लगभग 600 से ज्यादा राजाओं का राज्य था। वो जमाने में भी राजाओं का मुख्य कार्य यही था कि सबसे ज्यादा संपत्ति एक्वायर करे। उनके जमाने में जो लोअर लेवल ऑफिशियल्स है वहां पर भी करप्शन था। जैसे हमको आजादी मिला उसके बाद में इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, अर्बनाइजेशन हो गया, लोग शहरों में आना चालू हो गए, तो वो समय उनका लोगों का इंटर्न लोग जो सरकारी नौकर में, खास करके अभी बात करूंगा सरकारी नौकर की, जैसा कि हम लोग जानते हैं, हमको अभी हम लोग पीएसयू में काम करते तो हमको पीआरसी लागू है, थर्ड पीआरसी लागू हुआ है, आई होप आरसीएफ में भी थर्ड पीआरसी लागू हुआ गया रहेगा। जैसा कि 6th pay commission, 7th pay commission, इफ यू कंपेयर द सैलरी अर्लियर, तो जो सैलरी थी सरकारी नौकरों की बहुत कम थी। तो उनका मेन इंपॉर्टेंस यही था कि वो कंपेयर करते थे प्राइवेट सेक्टर से, उनका जो रहनीमान है, ढंग है, स्टाइल है, लैविशनेस, हम लोग यही चीजों में बांधते हैं कि उनके पास गाड़ी हो, बंगला हो, तो वही आदमी एक उसका एक वही एक सबसे ज्यादा अमीर है और सबसे ज्यादा उसके पास संपत्ति है, तो उसको एक अच्छा स्टेटस मेंटेन होता था सोसाइटी में। तो सरकारी लोगों के पास कम सैलरी होने के बाद नहीं, उनका एक ही इंटेंशन हुआ था कि ये सब हमारे पास कैसा आ जाए। जैसा कि हम लोग जानते हैं वो समय में ऐसा कि अभी जो ट्रांसपेरेंसी आया है, आरटीआई एक्ट आया है, गवर्नमेंट ऑफिसेस में बहुत सारे पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर की नोटिंग रहती है, कार्य करने के लिए क्या क्या स्टेप्स है वो सब लिखा रहता है, वो सब चीजें वो टाइम पे नहीं थी, बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी नहीं था, एकदम हर एक टेबल से टेबल के ऊपर आपको जाना पड़ता था फाइल लेके, पेमेंट भी आपका ऑफलाइन मोड में होता था। ये सब चीजें अभी रिसेंटली हुआ है, जैसा कि ई पेमेंट सिस्टम है, ई टेंडरिंग सिस्टम्स है, जहां पर हम लोग ई रिक्रूटमेंट हुआ था, दीज आर द एरियाज वेयर करप्शन का ज्यादा चांस था। टेंडर्स का टेंडर एक ऐसी चीज है कि जहां पे सबसे ज्यादा करप्शन का वाव था, मतलब एक्सेप्टेंस ऑफ सप्लाईज, अवॉर्डिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, तो ये सब चीजें वहां पे हम लोग उसको बोलते हैं लाइसेंस राज। ये इन लोगों के हाथ में सब पूरा उनके सब, वो लोग ही थे जो इसको एक्सेप्ट करेंगे और अवार्ड करेंगे। तो ये लाइसेंस राज के वजह से आम आदमी को वो बहुत परेशानी झेलनी पड़ती थी। तो ये सब इसका एक और एक मुख्य कारण है भ्रष्टाचार का, कि जो हमारे जो भ्रष्ट अधिकारी या कर्मचारी है उनके जो वरिष्ठ है जो उनके ऊपर एक्शन लेने वाले थे वो उनको कोई सीरियसली एक्शन नहीं लेते थे। और दूसरी चीज है कि हमारी जो न्याय व्यवस्था है, न्याय व्यवस्था इसके ऊपर उपलब्ध है कि किसी भी आदमी को हम लोग भ्रष्ट या दोषी नहीं ठहरा सकते जब तक उसके दोष सिद्ध हो, और उनके पास दोनों की तरफ लीगल वाले सिस्टम्स और जो भ्रष्टाधिकारी है उनकी मिली भगत भी होती थी। तो ये सब चीजें है कवरिंग द एस्पेक्ट्स ऑफ द विजिलेंस। नाउ आई विल स्विच अप टू द व्हाट इज द जेनेसिस। जैसा कि मैंने आपको बताया कि विजिलेंस मतलब क्या है, विजिलेंस इज द इंटीग्रल पार्ट ऑफ द मैनेजमेंट फंक्शन, इट इज एन आईज एंड ईयर्स ऑफ द मैनेजमेंट फंक्शन टू कीप ईच एंड एवरी। मैं अभी आपको बताऊंगा कि आपके आरसीएफ में कितने विजिलेंस ऑफिसर है, तो द आंसर शुड विल गेट दैट दोज हु आर वर्किंग इन विजिलेंस डिपार्टमेंट दे आर द ओनली विजिलेंस ऑफिसर, बट इट्स नॉट लाइक दैट। दोज हु आर वर्किंग इन विजिलेंस, दोज हु आर वर्किंग इन ए ऑर्गेनाइजेशन, दे ऑल आर विजिलेंस ऑफिसर्स। तो सबने सतर्क रहना चाहिए, वो इसका एक कंसेप्ट है। अभी जब तक हमारे जो सुधारणा होती है या देश का जो डेवलपमेंट होता है, वो डेवलपमेंट तब तक नहीं माना जाएगा जब तक कि वो उसका जो फ्रूट्स है वो लोअर लेवल के ऑफिशियल तक या लोअर लेवल की जनता तक पहुंचे। यही एक कंसेप्ट है कि जो पब्लिक सर्वेंट वो टाइम पे थे, जिनको कुछ समय मिलता था, जहां जहां पे मौका मिलता था वहां पे वो करप्शन के लिए वो टेंड होते थे। अभी जब हम लोग हमेशा बोलते हैं कि विजिलेंस का एक मुख्य कार्य क्या रहता है, कि जो ऑर्गेनाइजेशन है वो ऑर्गेनाइजेशन में जो मेन और वुमेन रहते वो टू क्रिएट अ हेल्दी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ मेन एंड वुमेन ऑफ एब्सोल्यूट इंटीग्रिटी। तो इंटीग्रिटी वर्ड हमेशा यूज किया जाता है विजिलेंस डिपार्टमेंट में या विजिलेंस की फंक्शनरी में। तो ये इंटीग्रिटी मतलब क्या होता है, व्हाट इज इंटीग्रिटी? तो मैं इंटीग्रिटी का एक आपको सीधी भाषा में बात करता हूँ, समझा देता हूँ। इंटीग्रिटी मतलब द इंटीग्रिटी ऑफ ए पर्सन इज जस्ट दैट ही शुड नॉट यूज हिज पब्लिक पोजिशन फॉर पर्सनल गेन और फॉर गेन ऑफ हिज फैमिली और फ्रेंड्स और रिलेटिव्स। दैट इज सिंपल एज इट इज। अभी आपको ये जानकर हैरानी होगी कि हमारे देश का आजादी के पश्चात ऑलमोस्ट 1950 में ये क्लाउड्स ऑफ करप्शन स्टार्टेड गैदरिंग ओवर द इंडिया सोशियो इकोनॉमिक जोन एज अर्ली एज इन द ईयर्स 1950s।
and the government took the cognizance of this dangerous potency in future, and when they set up a committee, the headed by the then scholar politicians K. Santanam. You might have heard the name of the scholar politician, and he was interested with the task of checking the study the parameters available in the government departments in respect of prevention of the corruption. Accordingly, the committee reviewed the measures available in the existing system, and they suggested to the government that the Central Vigilance Commission be set up, and which was required to be headed by the Central Vigilance Commissioner. ये जो समिति का जो सिफारिश थी वो तत्कालीन केंद्र सरकार ने उनको सिफारिश को मंजूर किया, और उसके बाद में फरवरी 1964 को केंद्रीय सतर्कता आयोग का निर्माण किया गया. ये है बैकग्राउंड ऑफ केंद्रीय सतर्कता आयोग. तो केंद्रीय सतर्कता आयोग का मुख्य कार्य क्या होता है कि केंद्रीय सरकार के अंतर्गत आने वाले विभाग, मंत्रालय, सार्वजनिक उपक्रम, सार्वजनिक बैंक, इसके अंतर्गत विजिलेंस मैटर्स के ऊपर एडवाइस करना. सीवीसी एडवाइस का मैटर, इन्वेस्टिगेशन का जो कार्य है वो सीबीआई के थ्रू या सीवीओ के थ्रू, विजिलेंस डिपार्टमेंट के थ्रू करती है. एक ही कार्य है जो सीवीसी में किया जाता है, वो है इन्वेस्टिगेशन, सिटी टाइप इन्वेस्टिगेशन. एक ही कार्य जो इन्वेस्टिगेशन का होता है सीवीसी में, वो सिटी टाइप इन्वेस्टिगेशन का होता है. अभी फरवरी 1964 के बाद में सीवीसी के जो फंक्शनिंग्स है बहुत सारे, उसके ऊपर सुझाव आए गए, कमिटीज बिठाई गई, और 1998 में रिजोल्यूशन पास किया गया. उसके रिजोल्यूशन में ऐसा मंजूर किया गया कि सीबीसी विल बी मेड एज एन मल्टी मेंबर फैकल्टी. पहले की जो एक सीबीसी खाली हेड करते थे, तो इसमें अभी दो अलग से विजिलेंस कमिश्नर को भी उसमें इंक्लूड किया गया. तो इट वॉज मेड अ मल्टी मेंबर बॉडी इन द बाय रिजोल्यूशन ऑफ सीबीसी 25th August 1998. You may be knowing the case witnessing process 340-343 Vineet Narayan versus Supreme Court of India. उसके अंतर्गत ये resolution हुआ था. Then उसके बाद में CBC Act recently passed हुआ 2003 में, और उसके तहत CBC was made a multi-member body wherein the chairperson is the Central Vigilance Commissioner and the member is the two members, not more than two members, that is Vigilance Commissioner. Most of the people must be aware ki the appointment of this CBC and VC is made by the President of India on the recommendation of the committee headed by the Prime Minister as a chairperson, Home Minister as the member, and the leader of opposition in Lok Sabha as the another member. Inka tenure hota hai up to 65 years of age, and उनको 60-65 ईयर्स के बीच में वो कार्य करते हैं सीबीसी में, उनका टेन्यूर होता है. अभी हम लोग सीबीसी का जो जुरिसडिक्शन है उसके बारे में जो बात करेंगे, इट इज पर्टेनिंग टू दी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग. यू मे बी नोइंग दी हुआर फ्रॉम दी सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसेस, जो इनका भी गैजेटेड ऑफिसर्स है. देन पब्लिक सेक्टर में दो क्लास आते हैं, शेड्यूल ए शेड्यूल बी, शेड्यूल सी एंड शेड्यूल डी. हमारे लिए जो एप्लीकेबल है, तो सपोज हम शेड्यूल ए कंपनी में आते हैं, तो हमारे लिए बोर्ड लेवल एंड टू लेवल्स बिलो बोर्ड लेवल के एग्जीक्यूटिव जो है वो सीबीसी के जुरिसडिक्शन में आते हैं. वेयरएज इन शेड्यूल सी एंड शेड्यूल डी जो सीपीएसयू है उनके E7 एंड अबो, दैट मींस बोर्ड लेवल एंड बिलो बोर्ड लेवल, टू लेवल बिलो बोर्ड लेवल, वो सब अधिकारी है वो सीबीसी के जुरिसडिक्शन में आ जाते हैं. तो हम सबको ये ज्ञात करना बहुत जरूरी है कि सीबीसी के जुरिसडिक्शन में कौन से अधिकारी आते हैं. अभी मैं आपको ये सिंस इट इज एन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, दिस क्वेश्चन शुड हैव बीन अराइज इन द माइंड्स ऑफ द पार्टिसिपेंट्स दैट व्हाट विल हैपन इन द केस ऑफ एन कंपोजिट केस वेरिन एन ऑफिसर ऑफ द रैंक ऑफ सपोज सीनियर इंजीनियर और डेप्टी मैनेजर एंड वन जीएम एंड एजीएम इज इन्वॉल्व. अंडर सच सर्कमस्टेंसेस इट इज कंसिडर्ड एज एन कंपोजिट केस एंड दिस कंपोजिट केसेस आर रिक्वायर्ड टू बी रेफर टू द सीबीसी फॉर सीकिंग द एडवाइसेस. तो इट इज प्लीज गेट इट क्लियर दैट कंपोजिट केसेस का जो कंपोजिट केसेस में जो मैटर्स है इट विल बी रेफर टू द सीबीसी फॉर सीकिंग द एडवाइस. नाउ कमिंग बैक टू दिस वन, कमीशंस का जो ये है, आपको शायद आप वेबसाइट पे क्लियर कट लिखा है कि ये जुरिसडिक्शन कौन कौन आता है और इसके बारे में किसको कंपोजिट केसेस कैसा होता है, वो सब चीजें आपको क्लियर हो गए रहेंगी. उसका जो वेबसाइट, यू मे बी नोइंग दैट द कंपनी सीबीसी इज ऑपरेटिंग फ्रॉम द दिल्ली, इज हेडक्वार्टर्स इन दिल्ली,
and they are having around 250 people, those who are monitoring for all the central government departments, ministries, CPSUs, central public sector banks, corporate government companies and corporate bodies. तो ये सब चीजें जो है वो उनके अंडर ज्यूरिडिक्शन में आ जाती है. अभी इसके आगे हम लोग देखेंगे कि सीवीसी का स्ट्रक्चर क्या है. मोस्ट ऑफ द पीपल दोज आर वर्किंग इन विजिलेंस मे बी नोइंग दैट सीवीसी कंप्राइजेस ऑफ थ्री विंग्स. वन इज सेक्रेटरिएट विंग, अदर वन इज द टेक्निकल विंग एंड द थर्ड वन इज द कमिश्नर फॉर डिपार्टमेंटल इंक्वायरी. तो हले ये जो मेन तीन जो विभाग है सीबीसी के, उनका कार्य अलग अलग है. एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेटेड वर्क जो है वो सेक्रेटरिएट विंग करता है, विच इज जनरली बीइंग हेडेड बाय दिस एडिशनल सेक्रेटरी लेवल हु इज हेडिंग द सेक्रेटरिएट डिपार्टमेंट. उनको असिस्ट करने के लिए सेक्रेटरिएट लोग रहते हैं, एडिशनल सेक्शन ऑफिसर, देन अंडर सेक्रेटरीज एंड ऑल दैट थिंग्स. सेकेंड पार्ट जो है वो है CTUO, जो हमारे लिए ज़्यादा एप्लीकेबल होता है. जैसे कि हम लोग CPO से, हर एक कंपनी का कार्य अलग अलग रहता है, जहाँ से बहुत सारे निविदाएं आते हैं, टेंडर्स अवार्ड किए जाते हैं. तो सीबीसी का जो टेक्निकल विंग है इट इज कॉल्ड CTEO, चीफ टेक्निकल एग्जामिनर ऑर्गेनाइजेशन विंग. तो इनका कार्य क्या होता है, जो टेक्निकल मैटर्स में असिस्टेंट करने का, सीबीसी और वीसी को और दिल्ली स्पेशल पोस्टल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट, उनको भी वो हेल्प करते हैं. इनका जुरिसडिक्शन इज को एग्जिस्टिंग विद द सीबीसी. They can investigate the matter for all the works or the contracts executed by these various ministries, departments, PSUs, PSU banks, corporate bodies, etc. कोई भी कार्य हो उसका investigation करने का कार्य ये wing करती है. Now I do not know whether is there anyone from the commercial field, but those who are working in the commercial, they may be knowing that you used to forward the reports to the CBO's office every month and quarterly also. This is pertaining to the contracts awarded during the period, what is the status of the contract, value of the contract, and if there is any details which are required to be relevant in the particular column, that you need to specify it. So these details are required to be forwarded to the CTE's office by the CBO. So CBO used to collect the information from all the departments working in an organization in respect of the tenders or the contracts awarded during that period, and they used to compile the report and then forward it to the CTE. The CTE used to carry out the investigation of selected contracts or tenders, and they used to communicate to the CBO regarding the selection of an CTE type examination. Apart from that, CBO is also used to conduct the intensive examination. It is expected that during a year around 6 CTE type examinations are required to be conducted. So it comprises of 3 major contracts, works or contract services, 2 minor and 1 small contracts. This is how the CTE type wing is functioning. It is generally being headed by the chief engineer, who is at the level of, there are 2 CTEs. They are generally at the level of chief engineer. It is a CPWD level ke chief engineer jo hote hai, unke level ke 2 CTE rehte hai. Unko assist karne ke liye assistant technical examiner bhi rehte hai. So these are the people, those who are going to take care of the intensive examination of the works or the kaha par apne shayad aapke yahan pe CTE hota rahega, koi works jo kaam pura hua hai uske baad mein aane ke baad mein puri uski chhanbin hoti hai. This is the second wing of the CBC, and the third one, जहाँ पे किसी को जाने का जाना ना पड़े, that is the Commissioner for Departmental Inquiry. This CDI is being held by director level person. तो वहाँ पे जो central government के under जितने भी लोग आते हैं, तो उनका वो departmental inquiry यदि उनके साथ share हुआ है, तो वो सब उनके डिपार्टमेंटल इंक्वायरी करने का कार्य वो लोग करते हैं. तो ये सब चीजें आता है सीबीसी की जो थर्ड विंग है, दैट इज CDI. नाउ आई विल कवर सम एस्पेक्ट रिगार्डिंग द एडवाइस रिलेटेड इशू. सीबीसी का एडवाइस जो है वो तो 2 स्टेज में लिया जाता है, फर्स्ट स्टेज एडवाइस एंड सेकेंड स्टेज एडवाइस. तो फर्स्ट स्टेज एडवाइस में क्या होता है कि टू कंसिडर द इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट एंड एडवाइस अबाउट द proceedings to be initiated, that is minor proceedings or major proceedings. There are 2 types of proceedings. So first stage advice mein CVC investigation report ko consider karke kaun si proceedings initiate karne ka wo uske upar advice deti hai. Now coming to the second stage advice, CVC ka jo second stage advice hai, wo second stage advice mein consider the inquiry report and advice about the type of penalty to be imposed. इसमें सीबीसी का सेकंड स्टेज एडवाइस आता है. इट इज अप टू द डिसिप्लिनरी अथॉरिटी, बिकॉज सीबीसी जस्ट फॉर गिविंग देन देयर एडवाइस.
it is up to the management or the discipline authority to honor their advice. Generally, it is being honored. But if there is a difference of opinion, suppose, for example, in case of an inquiry, and CVO's opinion and the CMD's opinion are different, then under such circumstances also, CVO, the matter is required to be referred to the CVC. So this is what, as far as the advice part is concerned. And now we'll go to the CVO's part. As you may be knowing that in all government departments, organization, PSUs and PSU banks, CVOs is the interface of CVC. CVO is representing the CVC. उनका जो अपॉइंटमेंट है वो सीबीसी के थ्रू होता है. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, गवर्नमेंट इंडिया उनका अपॉइंटमेंट करती है. और उनका जो टेन्यूर होता है सीबीओ का इज जनरली फॉर 3 years, विच मे गेट एक्सटेंडेड अप टू 5 years. सीबीओ का जो अपॉइंटमेंट होता है जनरली बाहर से होता है, नॉट फ्रॉम द इनसाइड ऑर्गेनाइजेशन. इसका एक रीजन है कि टू इंसुलेट सीबीओ फ्रॉम द इंटरनल प्रेशर्स. देन हमारे यहाँ पे जो है, हमारे यहाँ पे जो सीवीओ है उनको असिस्ट करने के लिए एक सीनियर लेवल के एचओडी रहते हैं, और उनको एक 6 अलग अलग टेक्निकल, फाइनेंस, कमर्शियल एंड एचआर, देन सिविल इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के अलग अलग एग्जीक्यूटिव असिस्ट करने के लिए रहते हैं. सीवीओ कैन सिलेक्ट द एग्जीक्यूटिव फ्रॉम वेरियस डिसिप्लिन, दोज हु आर हैविंग द कॉम्पिटेंसी इन एग्जीक्यूटिंग द वेरियस वर्क्स, एंड अकॉर्डिंगली द फंक्शनिंग ऑफ द विजिलेंस डिपार्टमेंट इज डन. देन आई विल जस्ट टेक यू टू द jurisdiction of CVO, CVO Ministry and CVC in respect of an investigation and advices for disciplinary. I am now sharing you the slides. Isme investigation jo hote hai wo hum log up to ED level tak CVO saab kar sakte hai. Jaise ki board level ke executives mein directors aate hai aur chairman aate hai. Unke investigation ke liye CVO concern administrative ministry jo rehte hai unse jab tak CVO ko ye nahi aayega clearance tab tak CVO unke against mein investigation nahi kar sakte. CVO can advise disciplinary proceedings and penalty up to the level of AGM. जो investigation है हमारे यहाँ पे suppose AGM level तक है, तो उनके ऊपर ही आप CVO साहब disciplinary proceedings और penalty के बारे में राय दे सकते हैं. जैसा कि मैंने आपको कहा कि schedule ये कंपनी में board level and 2 level below board level के executives आते हैं, तो जैसे GM and above जैसे cases रह गए तो उनके बारे में हमको CVC का advice लेना जरूरी पड़ता है. हमारे जैसे कि इन्वेस्ट, मैंने आपको बताया बोर्ड लेवल के एग्जीक्यूटिव जो है उनके जो कंसर्न मिनिस्ट्री है, सपोज आपके केस में मिनिस्ट्री ऑफ मिनिस्ट्री, हमारे केस में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस आता है, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस. आपकी जो मिनिस्ट्री है उसमें जो सीबीओ रहते हैं उनके केस, उनके बोर्ड लेवल के एग्जीक्यूटिव का केसेस रेफर किया जाता है. कंपोजिट केसेस के बारे में मैंने आपको बताया. देन मैंने ये भी आपको कहा कि इफ देयर इज एन डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बिटवीन सीएमडी एंड सीएमओ CVO in any vigilance matter, then it is required to be referred to the CVC. Then we'll cover little bit about the objectives of the vigilance. Objective is very clear, to help the management in promoting integrity, fairness and transparency. One of the main objectives with which CVO is posted is that to ensure that there is no, the conduct rules are followed, there is no there is no loss to the organization, wrongful loss, wrongful gain, pilferage, losses. These are the duties which CVO has to look after. He has to see the existing procedures in the systems. Then if there is any loophole in the system, we can plug, the duty is to see the, to plug the loopholes. And to, if there is any, generally it happens that in most of the organization, there were no any manuals or procedures. Now after in around the last 1 or 2 decades, it has been started that there is a separate manuals for procurement, separate manual for recruitment, separate manuals for everything. These are all are nothing but an outcome of the vigilance department investigations. And the second objective is to root out the corruption and malpractices. If you have seen, मैंने आपको corruption का definition एक सादी सुपी सीधी भाषा में बोला जाए तो हमारी जो public position है तो उसको use करो personal gain के लिए. The use of public office for private gain is called an corruption in simple words. The vigilance help in root out this corruption and malpractices. So that is important task of CVO or vigilance department. CVO ka jo roles rehte hai uske bare mein thoda sa baat karenge hum log. CVO ka important, CVO is administratively reporting to the CMD of the PSC or organization, and
for seeking any technical advice or advice, he used to report to the CVC. He has to make a liaison between CBI, CVC, administrative ministry. He used to help the CBI in all matters relating to the investigation started by themselves or for source information or for received from the complaints. CBO is to help the head of the organization in all vigilance matters. He has to see that all conduct rules are followed, like property return, submission of property on time. He has to maintain the list of officers of doubtful integrity. He has to prepare the list of agreed list. What is agreed list? What is ODI? That I will cover in later slides or later discussion. So this is what, as far as the CBO's part is concerned, it is an integral part of the vigilance department. Apart from that, he has to report the, so many reports are required to be sent to the administrative ministry as well as the CVC on monthly as well as quarterly and yearly basis. There is a sectoral review meeting held between the ministry, then annual sectoral review meeting. Apart from that, CBO has to have a minimum quarterly review meeting with the CMD. These are all the reports, meetings which are required to be held between the CBO and the CMD. And it is required to be forwarded to the CVC every on time to time basis. Now moving ahead, we'll start with the what are the functions of the vigilance department. These are all the if you have gone through the slides, you will understood the major functions of the vigilance department in nutshell. Generally, vigilance department used to carry out the four major tasks. One is the attending of complaints. Second one is the carrying out the spot check or surprise check. Third one is the carrying out the intensive type of examination, that is CT type examination. And the fourth one is the scrutiny of property return. Apart from that, vigilance department is to look after the other aspects like carrying out the functioning of vigilance awareness weeks. Then we have to issue the vigilance clearances also every now and then. Then we have to prepare the list of agreed list and ODLA that I already discussed with you, and the punitive actions. These are all the main functions of the vigilance department. We'll go in detail one by one. Before that, before going to the details of the vigilance functioning, I will just start with the first one, that is attending of complaints. So in general, the complaints are received from in the nature of anonymous or pseudonymous. Most of the people used to submit the complaint in fear without giving their details like their name, address, contact detail, etc. Apart from that, there are chances that some of the people used to submit the complaint on other another names, where the complaint is made in other person's name, his name and detail identity is not disclosed. As per the latest directives by CVC wide circular dated 7th March 2016, it is categorically indicated that there will not be, no action will be taken against such anonymous or pseudonymous complaint. उसमें suppose anonymous or pseudonymous complaints में कुछ verifiable facts दिखता है, तो हम उसके ऊपर spot check और surprise check करते हैं. If there are any verifiable facts, तो ये सब चीजें है कि जब भी आप किसी को complaint submit करते हो, या if you are knowing there something wrongdoing happening in an organization and you need to report, there are two platforms. One is on the CVC website, that is P2P platform, and other one is in the reporting to the CBOs or vigilance department. There is an online reporting system. So many things are become now online. You can report the complaint online also. So as far as possible, if someone is knowing about the wrongdoing, it is advised that you should file the written complaint, because what happens upon receipt of the complaint, the vigilance department used to investigate it. The first and foremost of what vigilance department is taking is that we need to get the identity of the person verified. Unless and until the identity is verified, will not taken it for investigation. If the person says that I have not submitted the complaint, then will not go for the investigation. Apart from that, will definitely go for a spot check if there are any verifiable facts. That is as far as the two complaints are concerned. Now coming back to the written complaint, what happens to the written complaint? If you receive the written complaints, the CBO used to mark it to the concerned executives. Then concerned executive will carry out the investigation of the complaint in detail. The first and foremost step, as I told you, that to get the identity of the complainant verified. Once the identity is verified, then we need to seek the details from the concerned department or details of the executive, those who are involved in that particular case. Then we need to record the statements of the executive. We need to ascertain the facts.
The main function of the vigilance department is to find out the facts based on the available documents. As we know, vigilance in nutshell or the vigilance proceedings in nutshell are quasi judicial. It's not an judicial proceedings like in the court that everything will go on the evidence. It is a quasi judicial based on the principle of preponderance of probability. That means if you have something complaint against someone, we can go for the investigation. If there is any probability of something mishappening, then we can also carry out the investigation. Upon confirmation from the complainant, then we'll go for the detailed investigation. We may record the statements of the executives. Then we'll find out the facts. And there is a clear-cut format issued by the CVC how to report it to the organization. So in general, what we observe is that if there is any lacunas, if there is any non-compliance to the procedures, then generally it is suggested to have a systemic improvements. Otherwise, if there is any suppose the executives have made some mistakes or there is irregularities, then under such circumstances you may be issued with the warning letters, then advisory letters. If the matter is of serious grave concern, then we may go with the minor penalties or major penalties also. So this is how the complaint is being handled. But while investigating the complaint, it is the duty of the vigilance officer to give clear-cut guidance and give enough opportunity to the person to put his views and put his points. It should not happen unilaterally or in a biased way. You should give enough opportunity to executive, those who are involved in that particular case. And whenever you are investigating the matter, you should be dealt in a proper manner and without biased approach. That is what is expected from the vigilance department. It may be mentioned here that the vigilance department role is to just suggest the or even CEO is to just recommend. It's not an, most of the people are must be thinking that the vigilance department is behind giving punishment. We are not the one, those who are giving the punishment and all that thing. It is the disciplinary authority or the management, those who are going to see what kind of penalty or what is action to be taken based on the recommendation received from the CVO. This is as far as the written complaint part is concerned. Now I will cover the some part about the complaint related issue. You may be knowing about Sri Satyendra Dubey ji. Satyendra Dubey saab ek civil engineer the. IIT Kanpur se unhone civil engineering kiya. Uske baad mein unhone Indian Engineering Services crack karke NHAI mein unka posting hua tha. तो दुबे साहब को उनके जो सुपीरियर्स है और जो क्वालिटी का, देर आर टू एस्पेक्ट्स ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट्स एंड वर्क. वन इज रिलेटेड टू द रॉन्ग डूइंग हैपनिंग इन द अबो चेन एंड अबाउट अदर एस्पेक्ट इज रिलेटेड टू द क्वालिटी ऑफ द वर्क बीइंग एग्जीक्यूटेड बाय द कॉन्ट्रैक्टर. यू मे बी नोइंग दैट एनएचएआई का जो कॉन्ट्रैक्ट्स रहता है वो थाउजेंड्स ऑफ करोड़ का रहता है. उसमें 200-300 करोड़ के एक एक सेक्शन को दिया जाता है. तो ही ऑब्जर्व सम ऑफ द इरेगुलरिटीज एज फार एज द क्वालिटी पार्ट इज कंसर्न ऑफ द बिटुमेन. ऊपर एकदम ऐसा मालिश करके दिखाया था कि एकदम बिटुमेन टार इज वेरी गुड. हाउएवर द कंटेंट एंड इट वाज फेल्ड इन द टेस्ट लाइक मार्शल स्टेबिलिटी टेस्ट एंड अदर टेस्ट ऑफ द बिटुमेन. दैट इज अ टेक्निकल पार्ट. आई विल नॉट गोइंग टू टॉक अबाउट दैट. बट अपार्ट फ्रॉम दैट ही वॉज हैविंग वेरी क्लियर कट एविडेंसेस ऑफ रॉन्ग डूइंग डन बाय हिज सुपीरियर. सो यू मे बी नोइंग और यू मस्ट हैव हर्ड दैट ही हैज रिपोर्टेड ऑल सच थिंग्स टू द प्राइम मिनिस्टर ऑफिस. लेटर ऑन एज यू मे बी नोइंग दैट ही वॉज मर्डर. सत्येंद्र दुबे साहब का खून हुआ और गवर्नमेंट ने ये केस का सीरियसली कॉग्निजेंस लेके उसके बाद में ऐसे कोई प्रामाणिक अधिकारी या प्रामाणिक नागरिक कोई रॉन्ग डूइंग होने के बारे में रिपोर्ट करता है तो उसको प्रोटेक्शन कैसा दिया जाए, इसके बारे में कमिटी का एक सपन किया गया और उसके बाद में एक पीडीपी रिजोल्यूशन आ गया. तो व्हाट इज पीडीपी दैट आई विल शेयर विद यू. बेसिकली इट इज एन पब्लिक इंटरेस्ट डिस्क्लोजर एंड प्रोटेक्शन ऑफ इन्फॉर्मर. That means those who is informing something wrongdoing to the respected authority, then he should get the protection also. तो उसके बाद में PDP 2004 का resolution आया और ऐसे कोई अधिकारी या कर्मचारी कोई आपको report करते हैं तो उनको protection देने के बारे में भी clear cut guidelines दिया है. तो इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि as a citizen करके आप PDP के under में complaint file कर सकते हो. Wrongdoing happening in the or corruption practices happening in any government department like PSU, ministries department, PSU, PSU banks, etc., etc. So, usme kya hai? Complainant ko protection diya jata hai. At the same time, you must take care that if you are putting an motivated or vexatious complaint, then serious action may also be taken against you.
इसमें मैं आपको ये खास करके बताना चाहूंगा कि CVC has been nominated as the designated agency to receive the complaint against PDP and to investigate the, to cause an inquiry against the offences alleged to have been carried out against Prevention of Corruption Act 1988. इसके अगेंस्ट में CVC को designated agency करके nominate किया गया है, और CVO जो concerned ministry रहते हैं वो, तो उनको एक thrust का इसका disposal के लिए उनको जिम्मेदारी दी जाती है. This is as far as the PDP part is concerned. इसमें एक चीज ध्यान में रखो कि PDP के अंतर्गत यदि कंप्लेंट फाइल करता है तो उसमें कोई jurisdiction नहीं है. One thing is to be get it very clear by all the participant that under PDP resolution or PDP complaint platform, you can file the complaint against any officer and any person who is working in the who is a public servant. उसमें jurisdiction का बात नहीं आता. Whereas in other cases, jurisdiction का बात आता है. ये खास करके मैं आपको आपका ध्यान इसके ऊपर आकर्षित करना चाहता हूँ. Now coming back to the since we are covering the complaint part, I will come to the organization level handling of the complaints in the organization level. So organization में भी जैसा कि अभी protection बहुत सारे लोग रहते हैं कि डरते हैं मेरा ACR खराब हो जाएगा, मेरे को प्रमोशन नहीं मिलेगा, मैं सस्पेंड हो जाऊंगा या कुछ तो केस में फंसा देंगे, ऐसे बहुत सारे चीजें रहते हैं. तो इसके लिए इफ यू आर नोइंग दैट समथिंग मिस हैपनिंग इज गोइंग ऑन इन द ऑर्गेनाइजेशन और विथ योर सुपीरियर, यू कैन फाइल द कंप्लेंट इन अंडर व्हिसल ब्लोअर. तो वो सोनोने साहब ने भी आपका एक व्हिसल ब्लोअर का मेरे से शेयर किया था. आपका भी पॉलिसी है RCF का, तो उसमें व्हिसल ब्लोअर पॉलिसी में यू कैन ऑलवेज फाइल द कंप्लेंट टू द चेयरमैन, और इफ यू फील देर इज एन कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, सपोज आपका जो कंप्लेंट है वो CMD के खिलाफ ही है, तो वो केस में चेयरमैन ऑडिट कमिटी को वो कंप्लेंट फाइल किया जाता है. PDP और इसका मोर और लेस सेम ही है. इसमें भी आपको प्रोटेक्शन दिया जाएगा, आपका नाम गुप्त रखा जाएगा, देन इट विल बी मार्क टू दिस कंसर्न इन्वेस्टिगेशन टीम एंड दे विल कैरी आउट द इन्वेस्टिगेशन सेपरेटली. तो आई अंडरस्टूड दैट RCF इज ऑल्सो हैविंग देन दिस व्हिसल ब्लोअर पॉलिसी. इन आवर केस वी हैव जस्ट रिसेंटली डिन इट इन द ईयर 2015, एंड RCF में भी जो व्हिसल ब्लोअर पॉलिसी है उसके अंतर्गत आपके एम्प्लॉय कोई रॉन्ग डूइंग हो रहा है या आपको कुछ मालूम है तो उसकी जानकारी आपके व्यवस्थापन को दे सकते हैं. दिस इज नाउ आई हैव कवर्ड द एस्पेक्ट पर्टेनिंग टू द कंप्लेंट्स पार्ट इन ऑर्गेनाइजेशन इन एज अ जनरल सिटीजन करके. नाउ कमिंग बैक टू द सेकंड पार्ट ऑफ द विजिलेंस डिपार्टमेंट, दैट इज CTE टाइप इंटेंसिव एग्जामिनेशन. नाउ CTE में क्या होता है, जैसा मैंने आपको बताया कि एक 6 केसेस करने पड़ते हैं हर एक विजिलेंस और CVO को, विजिलेंस डिपार्टमेंट को हर साल में. तो 6 केसेस में 3 मेजर कॉन्ट्रैक्टर रहते हैं, 2 माइनर कॉन्ट्रैक्टर रहते हैं और 2 1 स्मॉल कॉन्ट्रैक्टर रहते हैं. वर्क्स और सर्विसेज कोई भी कॉन्ट्रैक्टर का सिलेक्ट किया जाएगा. इसमें से ऐसा भी है कि CVC भी कुछ आपको बोलेगा कि आप ये केस का इन्वेस्टिगेशन CTE करो, बट इट इज द ड्यूटी ऑफ CVO टू रिपोर्ट टू द CVC अबाउट द केसेस विच ही हैज टेकन फॉर इंटेंसिव एग्जामिनेशन, अदरवाइज देर विल बिकम अ मल्टीप्लीकेशन और डुप्लीकेशन ऑफ द सेम केस ऑफ इन्वेस्टिगेशन. तो CVO जो कुछ इन्वेस्टिगेशन के लेते हैं उसका रिपोर्टिंग CVC को भी होता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट या सर्विसेज का वर्क्स का हमने इन्वेस्टिगेशन चालू किया है. इंटेंसिव एग्जामिनेशन में आप ध्यान में रखो विजिलेंस डिपार्टमेंट जो है वो डिटेल में इन्वेस्टिगेशन करता है राइट फ्रॉम कंसेप्शन टिल क्लोजर ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. इफ आई टेक एन एग्जाम्पल ऑफ एनी ऑर्डर, तो उसका PR किसने बनाया, उसका जरूरत सही में जरूरत था क्या, हु आर ऑल साइन द PR, वेदर ही इज ऑथराइज टू साइन द PR, रिक्विजिशन किसने दिया है, देन उसके बाद में जो कॉन्ट्रैक्चुअल कमर्शियल प्रोसीजर्स है प्री टेंडरिंग, टेंडरिंग स्टेज, देन ऑर्डर और एग्जीक्यूशन स्टेज, देन उसके बाद में क्लोजर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट. जनरली एनी कॉन्ट्रैक्ट इज डेड इन दिस वे, दैट इज प्री टेंडरिंग स्टेज एंड एग्जीक्यूशन स्टेज एंड द लास्ट बट नॉट द लीस्ट दैट इज द क्लोजर स्टेज. तो ईच एंड एवरी स्टेप फॉलोड बाय द कंसर्न एग्जीक्यूटिव दोज हु आर इन्वॉल्व्ड इन अंडर इन ईच स्टेज, लाइक प्री टेंडरिंग स्टेज में जो एग्जीक्यूटिव है उसमें वेदर CFA के हिसाब से जो कमिटीज है वो कमिटी के हिसाब से ही उन लोगों ने साइन किया है कि नहीं, PNC मीटिंग्स है, PNC मीटिंग्स है, पोस्ट PNC मीटिंग्स है, रिकमेंडेशन है, वेदर समबडी हैज डिस्क्रिशनरी पावर यूज ज्यादा किया है क्या, वो सब चीजें उसमें देखा जाता है. सही में कुछ सपोज आपके पास ऑलरेडी एक हजार एक आई विल टेक एन एग्जाम्पल ऑफ पेंट, आपके पास ऑलरेडी 2 साल का पेंट है स्टॉक में और आप उसका रिक्वायरमेंट अभी दे रहे हो, उसका जरूरत अभी नहीं है और उसका सेल्फ लाइफ भी देखना है, तो ऐसे चीजों में यदि आप रिक्वायरमेंट दे रहे हो जो विच इज नॉट एक्चुअली द करेक्ट रिक्वायरमेंट और जेन्युइन वन, तो वो सब आपको डिटेल में इन्वेस्टिगेशन के टाइम पे आपको वो सब विजिलेंस ऑफिसर विल कैरी आउट द डिटेल इन्वेस्टिगेशन.
तो दोज हु आर वर्किंग इन फ्रॉम कमर्शियल एंड दी प्लानिंग और हुअर इट में भी, तो आप उसका ध्यान रखें कि आप जो कुछ भी चीजें बनाते हो यू शुड फॉलो दी प्रोसीजर्स, लाइक आपके केस में परचेस मैनुअल रहेगा, देन डेलीगेशन ऑफ पावर्स रहेगा, होल आर सी एफ ए, होल आर द टीएनसी कमिटीज, होल आर द पीएनसी कमिटी मेंबर्स, तो जो कमिटी में मेंबर है तो वो सब उन्होंने ही साइन करना चाहिए, उन्होंने ही उसका कमिटी के मीटिंग्स है वो अटेंड करना चाहिए. मोस्ट ऑफ द टाइम इट हैज बीन ऑब्जर्व दैट इट इज अ जनरल प्रैक्टिस, इट इज नॉट एन इन पर्सन और कोई ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ नहीं है. मोस्ट ऑफ द सीनियर ऑफिसर क्या करते हैं, जूनियर को बोलते जाओ तुम टीएनसी अटेंड करो, तुम पीएनसी अटेंड करो. तो वो सब चीजों में यू शुड बी वेरी केयरफुल कि जो सीनियर ऑफिसर है वो टाइम पे इन द एब्सेंस ऑफ दैट उसके नेक्स्ट सीनियर शुड अटेंड द टीएनसी मीटिंग एंड यू शुड गिव इन अ राइटिंग दैट यू शुड अटेंड द टीएनसी मीटिंग बेस्ड ऑन द डेलीगेशन ऑफ पावर. तो ये दीज आर ऑल द एरियाज वेयर आई वुड लाइक टू अट्रैक्ट योर अटेंशन दैट during your day to day course or while executing the contracts or tenders or PTNC, TNC, etc., you should be very careful in dealing with dealing with your task. Then at intensive examination mein file mangaya jata hai, file ka pura detail mein scrutiny kiya jata hai. There are the guidelines issued by the CVC on which basis we'll carry out the intensive examinations. So we'll check by each and every guidelines, each and every line. Intensive examination mein pura detail mein investigation hota hai. Usme jo kuch bhi executive concern hai, involved hai. Whoever it may be, इसमें कंपोजिटर हो कोई भी उसका, एक्सेप्ट बोर्ड लेवल का जो बात नहीं कर रहा हूँ मैं, जो लोग एग्जीक्यूटिव उसमें इन्वॉल्व है उनका सबका इफ रिक्वायर्ड वील रिकॉर्ड द स्टेटमेंट ऑफ दैट एग्जीक्यूटिव ऑल्सो एंड इफ यू फाउंड समथिंग इरेगुलरिटीज और नॉन कंप्लायंस टू द मैनुअल और ओवर डिस्क्रिप्शन ऑफ पावर, किसी ने अपना पावर डिस्क्रिप्शनरी पावर ज्यादा यूज किया है, ऐसे कोई इरेगुलरिटीज दिखे या कोई केसेस दिखा है करप्शन का, तो वो केस में हम लोग आइदर विल इट विल गो फॉर सिस्टमिक इंप्रूवमेंट और गो फॉर एनी एक्शन रिकमेंडेड बाय द CVO. This is the most first job which is done by Vigilance Department. So I request all participants to take care of their day-to-day routine as far as because generally क्या होता है, हमारा काम पूरा होता है एक-एक दो-दो साल के बाद में, फिर उसके बाद में intensive examination के लिए लिया जाता है. It generally happened कि बाकी जगह पे during the course of execution भी हम लोग check करते हैं, spot check, surprise check. But ये intensive examination है ऐसा है कि जिसका file close होने के बाद में भी आपको आपको फेस का उसमें दो तीन साल निकल जाते, फिर आपको याद भी नहीं रहता आपने क्या किया है वो टाइम पे. देन वी रिक्वायर्ड टू सी योर फाइल्स एंड ऑल दैट थिंग्स. सो दिस इज एज फार एज द इंटेंसिव एग्जामिनेशन पार्ट इज कंसर्न. उसमें क्वालिटी चेक्स, टाइम शेड्यूल, पेमेंट्स सब कुछ देखा जाता है. जैसे कि मैं आई विल जस्ट शेयर टू थ्री एग्जाम्पल्स. जो एग्जीक्यूशन के लोग हैं या कमर्शियल के लोग हैं, टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं हुआ, डिले हुआ, टाइमली आपने नोट्स अप्रूवल नोट लिया नहीं, देन उसका अमेंडमेंट इशू नहीं हुआ कॉन्ट्रैक्ट के आपकी तरफ से. इफ कॉन्ट्रैक्टर इज ऑलवेज ट्राई टू फाइंड आउट द लूपहोल्स इन द कॉन्ट्रैक्ट्स, और उसके वजह से यदि कोई एडिशनल ओवरबर्डन ऑर्गेनाइजेशन को देना होता है तो इट विल बी आल्सो व्यूड इन द फ्रॉम द विजिलेंस पॉइंट ऑफ व्यू. विजिलेंस में यदि आप डिले करते हो पेमेंट फॉर इयर्स टुगेदर, देन इट विल बी कंसिडर एज एन विजिलेंस एंगल. कोई पेमेंट सपोज एक एग्जाम्पल देता हूँ, एक बिल का पेमेंट करना है 30 दिन के अंदर और उसका 6-6 महीने, 8-8, 9-9 महीने, 1-1 साल से यदि बिल पेंडिंग है तो उसके ऊपर विजिलेंस का vigilance will always go into the investigation of that part. This is as far as the intensive examination part is concerned. Now I will come to the third part, that is scrutiny of this carrying out spot check or surprise check. Jaisa ki maine aapko bataya ki complaints mein yadi humko kuch verifiable facts lagte hai to hum log uske upar spot check bhi karte hai, ya surprise check karte hai. आपके जहाँ पे भी विजिलेंस डिपार्टमेंट के लोग आएंगे, आपको एक कोई चेक पर्टिकुलर केस के बारे में आपको पूरा फाइल्स वगैरह लेके जाएंगे, वो पूरा उसका स्टडी करेंगे, उसके ऊपर कोई कोई भी एग्जीक्यूटिव इन्वॉल्व है उनका पूरा स्टेटमेंट्स वगैरह रिकॉर्ड हो जाएगा. और फिर वही सेम चीज़ें उसमें कोई इरेगुलरिटीज रहेगा तो उसमें सिस्टमिक इंप्रूवमेंट्स या लूप होल्स कोई रहेगा तो उसके ऊपर सिस्टमिक इंप्रूवमेंट सजेस्ट किया जाता है या कोई इरेगुलरिटीज हो उसके ऊपर एक्शन भी लिया जाता है. स्पॉट चेक और सरप्राइज चेक किसी को कह के या बोल के नहीं होता है, वो सडनली कोई भी ऑफिस में जाके आपके जब वो सपोज 3-4 प्लांट है तो कोई भी प्लांट में कोई भी ऑफिसर जाके कोई भी पर्टिकुलर जिसमें वेरीफाइबल इन्फॉर्मेशन है उसके ऊपर आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स वगैरह सील किए जा सकते हैं. तो इट इज रिक्वेस्टेड दैट टू मेंटेन योर डॉक्यूमेंट्स ऑन टाइम टू टाइम एंड रेगुलरली सो दैट यू शुड नॉट गेट इन टू द ट्रबल. लाइक फॉर एग्जाम्पल आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जाम्पल. Hindrance registration is a register which is required for issuing the extension of time of any contract. You may be executing the contract jisme extension rehta hai, to hindrance register properly maintain nahi hote hai. To ye sab cheeze hai jahan pe aapko dhyan rakhna hai jo execution wale log hai, so that you will not end up in the vigilance this thing. And the last but not the least, apart from the vigilance clearance and all that things, I will now cover talk about the scrutiny of property return. It is a mandate given by the CVC that
every year we should carry out minimum 20% of the executive strength, scrutiny of the property return of the 20% of the executive strength. For example, if there are thousands executives, it is expected that around 200 executives property return are required to be scrutinized. So what is basically the objective of property return scrutiny is that हमारे जो executives है या कर्मचारी है, कोई बेनामी transaction में dealing नहीं हुआ है, कोई disproportionate asset नहीं है उनका, जो asset है वो उनका कोई declare करने में उनका रहा नहीं है, whether they have complied with the CDA rules or not. तो ये सब चीजें हो प्रॉपर्टी रिटर्न में हम लोग देखे उनका जो इन लास्ट ईयर का और अभी का जो डिफरेंस है जो एसेट्स का वैल्यू है वो वेदर इट इज एज पर हिज नोन सोर्सेस ऑफ इनकम. नोन सोर्सेस ऑफ इनकम इंक्लूड्स हिज इनकम एज वेल एज बोरोविंग्स आल्सो. उसमें स्क्रूटिनी ऑफ प्रॉपर्टी रिटर्न में मैंने आपके फॉर्म्स देखे है, तीन चार फॉर्म है. तो आई विल जस्ट इट इज रिक्वेस्टेड टू विजिलेंस डिपार्टमेंट एज वेल एज एचआर डिपार्टमेंट दैट मैंने उसमें देखा है सर कि उसमें आपका डिटेल्स ऑफ द स्पाउस एज वेल एज द डिपेंडेंस इज नॉट इंक्लूडेड, ओनली द एग्जीक्यूटिव नेम इज इंक्लूडेड इन द प्रॉपर्टी रिटर्न. जनरली मोस्ट ऑफ द एग्जीक्यूटिव और एनीवन, हम लोग तो हमारे परिवार के जो सदस्य रहते हैं जैसे कि पत्नी है या बच्चे है उनके नाम के ऊपर कुछ ना कुछ तो इन्वेस्टमेंट करते हैं, या कई लोग हैं जिनका इमोबल प्रॉपर्टी जैसा घर है जमीन है वो उनके नाम पर लेते हैं. तो आपके प्रॉपर्टी रिटर्न में मैंने देखा है, आई विल जस्ट शेयर विथ यू आपके जो प्रॉपर्टी रिटर्न का जो आपने मेरे साथ शेयर किया है सोनोनी साहब ने. आई होप यू आर शेयरिंग योर प्रॉपर्टी रिटर्न. उसमें देखिए आपका एक फॉर्म नंबर 1, 2, 3 है. इसमें आप लोगों ने आपका जो एग्जीक्यूटिव का खाली डिटेल मांगा है, इसमें है इफ नॉट इन ओन नेम स्टेट इन हिज नेम, बट इसमें दो चार चीजें जरूरी है कि इट शुड इंक्लूड फॉर दी स्पाउस एज वेल एज दी चिल्ड्रंस ऑल्सो. चिल्ड्रंस का प्रॉपर्टी के ऊपर नहीं आएगा इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए, बट मूवेबल प्रॉपर्टी में जरूर आएगा. तो उनका एक सेपरेटली एक अनेक्शर होना चाहिए इन द नेम ऑफ चाइल्ड एंड स्पाउस एक्सेट्रा. इसमें मैं थोड़ा आपको बताऊंगा कहाँ पे प्रॉब्लम्स आते हैं इमूवेबल प्रॉपर्टीज में. इमूवेबल प्रॉपर्टी में आप जो मोस्ट ऑफ द टाइम जॉइंटली खरीदी जाती है उसमें एक्सटेंट ऑफ इंटरेस्ट डिफाइंड नहीं हुआ है. आप देखते नहीं कभी कितना इंटरेस्ट मेरा 50-50% भागीदारी है या 100% है या, तो वो सब चीजें डिस्क्लोज करना बहुत जरूरी है. उसका वैल्यू कितना है और आपने कैसा उसको मैनेज किया. सपोज 40 लाख है तो 30 लाख लोन लिया है, 5 लाख आपका पीएफ का है या 5 लाख आपका खुद का सेविंग है. यू शुड वेरी क्लियरली डिफाइन. आई विल शेयर यू वन ऑफ द एग्जाम्पल वेर आई वुड लाइक टू ब्रॉट योर अटेंशन इज दैट इन वन ऑफ माई स्क्रूटिनी इट इज ऑब्जर्व दैट द एग्जीक्यूटिव हैड डिक्लेयर्ड 11 प्रॉपर्टीज. हाउएवर he has not shown any income from any one of the property. So it is something illogical. So when I during scrutiny it is found that generally hum log kitne bhi parivar ke sadasya rahega to sabke upar aap sab ghar to occupy nahi karenge na, aur jahan tak aap emi bharte ho kuch na kuch to aapko income to rahegi na. So most of the people never used to show the income from the property. So it is expected that you should put the income properly so that it will help to understand what is your actual income including borrowings, rents and your salary etc. तो ये सब चीजें हैं जहाँ पे आपका आई वुड लाइक टू ड्रॉ योर अटेंशन. मोस्ट ऑफ द टाइम यहाँ पे लिखा रखता है वैल्यू ऑफ द प्रॉपर्टी. तो जो प्रॉपर्टी का वैल्यू है वो उसमें जनरली यू मे बी नोइंग देर आर रेडी रेकनर रेट्स इश्यूड बाय ऑल द गवर्नमेंट्स. तो रेडी रेकनर रेट के हिसाब से जो एरिया है एरिया के हिसाब से आप उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको उसका वैल्यू मिल जाएगा. तो दिस इज वन ऑफ द एस्पेक्ट वेयर आई वुड लाइक टू ब्रॉट योर अटेंशन इज एज फार एज द इमूवेबल प्रॉपर्टी इज कंसर्न. कमिंग बैक टू द मूवेबल प्रॉपर्टी. मूवेबल प्रॉपर्टीज में ऐसा होता है कि जैसा कि पीएफ है, एनपीएस है, बहुत सारे एग्जीक्यूटिव बोलते हैं नहीं हमारे कंपनी में है आप वहाँ से ही देख लो. तो आपको वो इसमें क्या होता है कि हम लोग जब स्क्रूटिनी करते हैं तो हम लोग देखते हैं आपका इनकम कितना है. आपका सपोज ईएमआई है, आपका 40,000 रुपये इनकम है और आपका ईएमआई यदि 45,000 है तो ये आप ऊपर का 5,000 आप कहाँ से दे रहे हो. तो इट शुड एबल टू अंडरस्टैंड इफ यू हैव पुटेड दैट आई एम गेटिंग देन इनकम फ्रॉम दी हाउस होल्ड रेंट इनकम देन इट विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि टोटल इनकम कितना है. तो ये सब चीजों में इनका इंक्वायरी करते टाइम पे आपको हेल्प होता है. तो इट इज एक्सपेक्टेड दैट यू शुड प्रूव ऑल द थिंग्स लाइक एनपीएस है, आपका पीएफ है, ईपीएफ है, देन आपका पॉलिसीज है, मेडिक्लेम है, गोल्ड है, सब कुछ इमूवेबल असेट्स में क्लासेस आर डिफाइंड आपके रूल में भी है मैंने देखा है. वो सब चीजें आपको क्लियरली भरना है. आपके यहाँ पे मैंने और एक देखा असेट्स एंड लायबिलिटीज है तो उसमें भी आपको क्लियरली दिखना है उसका ईएमआई कितना है, आप कहाँ से ये सब चीजें आपको स्क्रूटिनी के दौरान आपको विजिलेंस ऑफिसर चेक करते हैं कि आपका वेदर यू एबल टू पे दिस ईएमआई. तो वो सब चीजें आप लायबिलिटी जो क्लियरली डिफाइन करें. इट इज ओनली रिक्वेस्टेड टू सीबीओ एंड विजिलेंस डिपार्टमेंट इन एचआर डिपार्टमेंट एज वेल
to see to that, if you could able to include the details of the public servant, his spouse and children, which generally happen, so it would be helpful to you for scrutiny also, and to for participant to include properly all the executives also. Now we'll move again to this one. Yeah, sorry. Now these are all the areas where I would like to involve. These are all the functions of the vigilance department. Apart from that, vigilance department issue the vigilance clearance. तो हम लोग अभी विजिलेंस क्लियरेंस के ऊपर आएंगे. मोस्ट ऑफ द एग्जीक्यूटिव्स मस्ट बी अप्लाइंग फॉर द विजिलेंस क्लियरेंस. तो सबसे पहले विजिलेंस क्लियरेंस किसके किसके लिए लगता है वो सब हम लोग देखेंगे. तो विजिलेंस क्लियरेंस इन चीजों के लिए लगता है. पहला तो आपको यदि आप पासपोर्ट अप्लाई कर रहे हो, देन इफ यू आर अप्लाइंग फॉर आउटसाइड एम्प्लॉयमेंट, गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट के लिए, आपका प्रमोशन के लिए, देन आपका रिटायरमेंट के लिए, देन आपका कंपल्सरी रिटायरमेंट के लिए, ये सब चीजें है जहाँ पे विजिलेंस क्लियरेंस लगता है. यदि आपको विजिलेंस क्लियरेंस विजिलेंस डिपार्टमेंट से मिलता है, इसका मतलब ये होता है कि आपके अगेंस्ट में कोई भी चार्जशीट इशू किया नहीं है, कोई भी केस चार्जशीट इशू होने वाला नहीं है या आने का संभावना भी नहीं है. इट इज अ क्लियर कट इंडिकेशन व्हेन यू रिसीव द विजिलेंस क्लियरेंस, दैट मीन्स नो केस इज पेंडिंग, देर इज नो चांसेस ऑफ गेटिंग द चार्जशीट टू बी इशूड और लाइकली टू एक्सेप्ट, और इज देर एनी प्रीवियस हिस्ट्री ऑल्सो. तो ये सब विजिलेंस क्लियरेंस में आता है. अभी विजिलेंस क्लियरेंस आई अंडरस्टूड फ्रॉम योर एचआर पीपल दैट आरसीएफ हैज स्टार्टेड इशूइंग द ऑनलाइन विजिलेंस क्लियरेंस. दैट इज अ गुड थिंग बिकॉज यू विल सेव द टाइम एंड ऑल दी थिंग्स. सो अपार्ट फ्रॉम दैट नाउ विल टॉक अबाउट दी ओडीआई एंड एग्रीड लिस्ट. तो एज यू नो द नेम इटसेल्फ इंडिकेट्स ऑफिसर्स ऑफ डाउटफुल इंटीग्रिटी. तो ओडीआई में कौन कौन आता है ये मैं आपको दिखाऊंगा और उसमें कौन से चीजें है. ये ऑफिसर्स ऑफ डाउटफुल इंटीग्रिटी जो है ये ऑर्गेनाइजेशन मतलब विजिलेंस डिपार्टमेंट बनाता है. उसमें विजिलेंस डिपार्टमेंट इज प्रिपेयरिंग द ओडीआई इज इन कंसल्टेशन विद द सीबीआई ओनली. अभी इसमें कौन से लोगों का नाम आता है वो थोड़ा सा देखिए. आप प्रेजेंटेशन को देख रहेंगे तो उसमें दिखा रहेगा. कन्विक्टेड इन कोर्ट ऑफ लॉ ऑन चार्ज ऑफ लैक ऑफ इंटीग्रिटी एंड फॉर एन ऑफेंसिंग इन्वॉल्विंग मॉरल टर्पिट्यूड. यदि अधिकारी को कोई मेजर पेनल्टी दिया है लैक ऑफ इंटीग्रिटी का उस और ग्रॉस डिरेक्शन ऑफ ड्यूटी है, तो ऐसे अधिकारी का नाम ओडीआई में आ जाएगा. जिनके अगेंस्ट में मेजर पेनल्टी इशू है और कोर्ट का ट्रायल कोर्ट में उनका ऑलरेडी प्रोसेस में है, इट्स बेसिकली बेस्ड ऑन द लैक ऑफ इंटीग्रिटी एंड मॉरल टर्पिट्यूड. एंड ऐसे भी अधिकारी जो एक्विट हुए टेक्निकल ग्राउंड पे बट उनके ऊपर कुछ शक की संभावना रहती है इंटीग्रिटी के ऊपर, तो ऐसे सब अधिकारियों का नाम ओडीआई के लिस्ट में आ जाता है. तो ओडीआई जो है ये सीबीओ एंड सीबीआई बनाती है. जब जो अधिकारी को या कर्मचारी को ये ऑफिसर ऑफ डाउटफुल इंटीग्रिटी के लिस्ट में नाम आता है, the name will be included from the date of awarding of the punishment. I would like to repeat once again, name will be included from the date of award of the punishment. Uske baad mein 3 saal tak ye rakha jata hai ODI ke iske upar. You will be always under surveillance for minimum 3 years. So that is ODI. Usme aapka sab kuch property return outside check rahega, uninterrupted aapke style of living, aapka foreign tour, aapka sab kuch cheeze jo hai wo aap sabko monitor ho jayega, surveillance ho jayega. तो ओडीआई में कभी किसी का नाम ना आए तो ये सब ओडीआई के बारे में है. देन कमिंग बैक टू दी इन किन कौन से कैटेगरीज में हम लोग ओडीआई का नाम नहीं आएगा, ये सब चीजें अभी ये स्लाइड बताएंगी. उनको जहाँ पे कोई केसेस में है डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग, जैसे सपोज उसके केस में उनका डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग का जो आउटकम है उसमें उनको क्लियर पाया गया, तो उनका नाम उसके ओडीआई के लिस्ट में नहीं आता है. जिसके सेकंड है जिनके अगेंस्ट में इन्वेस्टिगेशन हुआ है और कोई ऐसा कोई एविडेंस नहीं मिला है कि उनको कोई डिसिप्लिनरी केस के अंडर केस में उनका ये हो गया डिसिप्लिन केस फाइल हो गया, तो ऐसे अधिकारी भी इसके ओडीआई के लिस्ट में नहीं आएंगे. तीसरा है जिनका इंटीग्रिटी के ऊपर कोई शक नहीं है और उनका कोई कोर्ट से उनको कन्विक्शन मिला है, तो वो सब चीजें वो भी अधिकारी ओडीआई के लिस्ट में नहीं आएंगे. और आखिरी में जो अधिकारी का डिसिप्लिन प्रोसीडिंग कंप्लीट हुआ है
एंड छोटा से जैसे कि माइनर लैप्सेस है, मिसकंडक्ट का वायलेशन है या कंडक्ट रूल्स का एडमिनिस्ट्रेटिव लैप्सेस है, ऐसे चीजों में जो अधिकारी पाए जाते हैं उनका नाम भी ओडीआई के लिस्ट में नहीं आता है। नाउ विल मूव टू द एग्रीड लिस्ट। एग्रीड लिस्ट इज प्रिपेयर्ड बाय द सीबीओ एंड सीबीआई एंड अवर सीएमडी ऑल्सो। दिस एग्रीड लिस्ट इज प्रिपेयर्ड फॉर अ पीरियड ऑफ वन ईयर। इसमें जो अधिकारी का नाम आता है उनके अगेंस्ट में मोस्ट ऑफ द टाइम कोई कंप्लेंट रहता है या सोर्स इन्फॉर्मेशन रहते हैं, तो ऐसे अधिकारी का नाम एग्रीड लिस्ट में डाला जाता है। तो द मोमेंट योर नेम इज एंटर इन द एग्रीड लिस्ट, आपके ऊपर वॉच रखा जाएगा, अनऑब्स्ट्रक्टिव वॉच बोलते हैं उसको, बाय सीबीआई एंड सीबीयू ऑल्सो। देन आपके जो जिस डिपार्टमेंट में आप काम कर रहे हो उस डिपार्टमेंट में फंक्शनिंग में जो है उसके ऊपर भी वॉच किया जाता है। ये सब चीजें होती है एग्रीड लिस्ट में। अभी मैंने जो आपको प्रॉपर्टी रिटर्न का जो बताया, ये सब दीज आर जस्ट ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द प्रॉपर्टी रिटर्न जो मैंने आपको पहले से ही बताया है। तो दीज आर ऑल सम ऑफ द ट्रांजैक्शन में कोई ऑफिशियल पोजीशन जो मतलब ऑब्जेक्टिव जो है दैट आई ऑलरेडी शेयर टू यू। हमारे यहाँ पे हर 1 जनवरी को देता है, आपके यहाँ पे जो रूल्स है वो सेम रहेंगे। प्रॉपर्टी रिटर्न के बारे में हम लोग बात किया है तो उसमें जो कुछ भी इरेगुलरिटीज दैट आई ऑल्सो डिस्कस विद यू कि कॉमन इरेगुलरिटीज क्या क्या होता है। मेरा मैंने केस स्टडी भी आपसे शेयर किया कि क्या क्या कॉमन इरेगुलरिटीज होती है। विजिलेंस क्लियरेंस के ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी बात किया है। दीज आर ऑल द केसेस वेयर इन विजिलेंस क्लियरेंस इज रिक्वायर्ड। हाँ, इसमें एक चीज आपको बताना चाहूंगा कि जैसे कि कोई अधिकारी के खिलाफ डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग चालू है और ऑलरेडी चार्जशीट इश्यू हुआ है, और यदि ऐसे अधिकारी यदि डीपीसी के लिए डिपार्टमेंटल प्रमोशन के लिए एलिजिबल होते हैं तो उनका जो है उनको डीपीसी में तो उनका इंटरव्यू कंडक्ट होता है, बट उनका जो आउटकम है दैट विल बी केप्ट इन द सील्ड कवर, और जब तक वो पेनल्टी या जो है वो जब कंप्लीट होने के बाद में फिर वो सील्ड कवर ओपन हो जाता है। ये बोर्ड लेवल के एग्जीक्यूटिव के लिए कैसा विजिलेंस क्लियरेंस देते हैं दैट इट इज टॉकिंग अबाउट दैट। तो वो अभी हमारे यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन के है, तो हमारे जो है वो जो सीवीओ मिनिस्ट्री है वो जैसे कि आपके केस में जो मिनिस्ट्री के सीवीओ रहेंगे वो आपके सीवीओ से मंगाएंगे कि बोर्ड लेवल के एग्जीक्यूटिव का डिटेल मंगाते हैं, देन बेस्ड ऑन द इनपुट रिसीव्ड फ्रॉम द सीवीओ वो विजिलेंस क्लियरेंस बोर्ड लेवल के एग्जीक्यूटिव को दिया जाता है। विजिलेंस प्रोफाइल में क्या क्या चीजें आती है इसके बारे में अभी बात करेंगे। इट बेसिकली इट कवर्स ऑल द एस्पेक्ट, आपको कितना कौन से डिपार्टमेंट में काम किया है, कौन से पेनल्टी वगैरह कुछ दिया है क्या, कौन से प्रोसीडिंग्स कुछ हुआ है क्या, उसके बारे में डिटेल में एक अपडेट रहता है। अपार्ट फ्रॉम दैट विजिलेंस डिपार्टमेंट को अभी एक नया टास्क है कि डीओपीटी के वेबसाइट पे जो बिलो बोर्ड लेवल के एग्जीक्यूटिव है लाइक टू लेवल बिलो बोर्ड लेवल एजीएम जीएम एंड ईडी हमारे केस में उनका सब कुछ डाटा है वो ऑनलाइन स्टेटस भी हमको मेंटेन करना पड़ता है। This is as far as the this thing is concerned. Now I will talk about the vigilance angle. किन चीजों में पाया जाता है उसके बारे में बात करेंगे। This is an slide which represent the vigilance angle कहाँ पे आता है। तो मैंने इसके बारे में भी आपको बताया। तो सबसे पहले तो है clear cut case जिसको बोलते हैं that is disproportionate asset. डिसप्रोपोर्शनेट असेट में मोस्ट ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जीक्यूटिव और एम्प्लॉइज और जितने भी सीवीसी के जुरिसडिक्शन में आते हैं इट्स अ क्लियर कट सस्पेंशन। डिसप्रोपोर्शनेट असेसमेंट में कोई ये नहीं है, आपको सस्पेंशन ही क्लियर कट हो जाए। इफ यू कुड नॉट एबल टू जस्टिफाई हाउ दिस असेट हैज बीन एक्वायर्ड इट विल गोइंग टू टेक फॉर डायरेक्ट सस्पेंशन। तो दीज आर ऑल द एरियाज विच आर प्रेजेंटिंग ऑन द स्लाइड्स वेयर द विजिलेंस एंगल विल ऑब्जर्व। उसमें एक तो है डिमांडिंग और एक्सेप्टिंग इल्लीगल ग्रेटिफिकेशन अदर देन लीगल रिम्यूनरेशन। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा जिसमें कि आप लोग वी आर ऑल पब्लिक सर्वेंट, मोस्ट ऑफ द पीपल आर नॉट अवेयर दैट दी देर इज अ डिफरेंस बिटवीन द गवर्नमेंट सर्वेंट एंड द पब्लिक सर्वेंट। जैसा कि हम लोग पीएसयू एम्प्लॉयज है, हम लोग पब्लिक सर्वेंट है, वी आर बीइंग पेड बाय द रिम्यूनरेशन बाय द पब्लिक मनी पब्लिक एक्सचेकर, तो वी आर ट्रीटेड एज अ पब्लिक सर्वेंट। पब्लिक सर्वेंट के बारे में जो हमारे गवर्नमेंट कंपनी है उसका एक मैं आपको डेफिनेशन बताऊंगा। सेक्शन 617 ऑफ द कंपनीज एक्ट 1956 क्लियरली डिफाइंस व्हाट इज गवर्नमेंट कंपनी। एज पर दिस सेक्शन जहां पे गवर्नमेंट का स्टेक 51% से ऊपर है उसको गवर्नमेंट कंपनी कहा जाता है।
यू आर बीइंग पेड बाय दी रूल्स एंड रेगुलेशन, जैसे कि हमारा थर्ड पीआरसी है या पे सेवन पे कमीशन है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए, तो विल बी कंसिडर एज ए पब्लिक सर्वेंट. मोस्ट ऑफ द लोग यहाँ पे एक प्रोटेक्शन लेते हैं कि नहीं हम लोग गवर्नमेंट सर्वेंट नहीं है तो हमारे लिए एप्लीकेबल नहीं है. तो इट्स नॉट लाइक दैट, वी आर अ पब्लिक सर्वेंट. फर्स्ट ऑफ ऑल यू गेट इट क्लियर अबाउट दैट. तो पब्लिक सर्वेंट का डेफिनेशन में सबसे पहला मैं डेफिनेशन क्लियर किया, इफ यू आर यूजिंग योर पब्लिक पोजिशन फॉर प्राइवेट गेन देन इट विल बी कंसिडर फॉर ए विजिलेंस एंगल. देन आप जहाँ पे काम कर रहे हो, आपके अंतर्गत कोई कार्य कर रहा है, जहाँ पे आप प्रेशर प्रेशर डाल के कुछ करवा सकते हो कोई और आदमी से जिसके जिसके साथ आपका ऑफिशियल डीलिंग्स है, ऐसे केसेस में भी विजिलेंस एंगल पाया जाता है. जैसा कि कोई पर्सनल गेन के लिए, आपने रिलेटिव्स के लिए, फ्रेंड्स के लिए भी आप कहाँ पे मिसयूज कर रहे हो पोजीशन का, अंडर सच सर्कमस्टेंसेस इट विल बी कंसीडर एज ए विजिलेंस एंगल. देन अपार्ट फ्रॉम दैट, मिसअप्रोप्रिएशन, फोर्जरी, चीटिंग, दीज आर ऑल द केसेस वेयर इन द विजिलेंस एंगल विल ऑब्जर्व. नाउ आई विल टॉक अबाउट द एरियाज वेयर आपको लगेगा कि जहाँ पे खाली पैसों का लेन देन होता है उसी को ही विजिलेंस एंगल कहा जाता है. इट्स नॉट लाइक दैट. आई वुड लाइक टू टेल यू, ग्रॉस निग्लिजेंस दैट मीन्स सपोज आपने आपका जो ये है कार्य करते समय आपने कार्य के प्रति सद्भावना ना दिखाकर आराम से आपका काम कर रहे हो, छः महीने से आपका फाइल पेंडिंग्स है, रेकलेसनेस उसको बोलते हैं कि शांति से काम करो, कोई उसका जरूरत आपको महसूस नहीं हो रहा है, तो दैट विल बी ऑल्सो कंसिडर एज एन विजिलेंस एंगल. उसमें दो चार पैरामीटर आता है, एक तो है ग्रॉस निग्लिजेंस, सेकेंड पार्ट है डिस्क्रिशन ओवर डिस्क्रिशन ऑफ पावर्स, रेकलेसनेस, ब्लैटेंट वायोलेशन ऑफ सिस्टम्स एंड प्रोसीजर्स. दीज आर ऑल द एरियाज वेयर सीबीआई विल ऑल्सो टेक अ व्यू वेदर द केस फॉर विजिलेंस एंगल इज बींग मेड और नॉट. तो आप ऐसा नहीं समझना कि खाली जहाँ पे पैसे का देवान पैसे लेने के बाद में ही आप विजिलेंस केसेस में फंस जाओगे, ऐसा नहीं है. ये सब चीजें में भी आप विजिलेंस विल आल्सो विल लुक इनटू दिस एस्पेक्ट्स आल्सो. ये जो मैंने अभी बताया आपको, ये सब चीजें यहाँ पे सिस्टम इसमें दिखाया है अपने स्लाइड्स में. नाउ आई विल टॉक अबाउट समथिंग अबाउट सीबीआई क्या है. देन जैसे कि हमारा फंक्शनरी है, एज यू मे बी नोइंग दैट सीबीसी एक्सरसाइज सुपरिटेंडेंस ओवर सीबीआई इन मैटर्स ऑफ प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988, इन मैटर्स ऑफ द इन मैटर्स वेयर द पब्लिक सर्वेंट इज अलीस्ट टू हैव बीन फाउंड इन मैटर्स ऑफ करप्शन, दैट इज पीसी एक्ट 1988. तो सीबीआई इज अ लीगल बर्थ ऑफ दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट 1946. उसके बाद में सीबीआई का बर्थ होता है. सीबीआई का जो रोल्स है, उसका जो क्रिमिनल केसेस है और जो करप्शन केसेस है, उनको जो इंटरेस्ट होता है, वो सब इन्वेस्टिगेशन का मैटर है सीबीआई का. वन ऑफ द ड्यूटी ऑफ द सीबीओ इज टू रिपोर्ट द मैटर्स विच आर पर्टेनिंग टू द फ्रॉड, फर्जरी, क्रिमिनल नेचर में जो मैटर्स रहते हैं वो सीबीओ सीबीआई को रेफर करते हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट, ऑर्गेनाइजेशन में जो कोई थर्ड पार्टी से, सपोज नॉन गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स है या थर्ड पुलिस, जहाँ पे एक स्पेशल पुलिस इन्वेस्टिगेशन लगता है, ऐसे केसेस में सीबीओ का रोल है कि वो विद कंकरेंस ऑफ द सीएमडी ही विल रिक्वायर्ड टू फॉरवर्ड द केसेस टू द सीबीआई. सीबीआई का रोल, इट इज ऑलवेज यू बी क्लियर अबाउट दैट कि सीबीसी एक्सरसाइज सुपरिटेंडेंस. सीबीसी का एक और भी काम है कि सीबीसी सीबीआई के ऊपर वो उनके ऊपर वो इन्वेस्टिगेशन के मैटर के ऊपर भी चेक करते हैं. दैट इज एज फार एज द सीबीआई पार्ट इज कंसर्न. नाउ आई विल शेयर यू अबाउट द सिंपल डेफिनेशन ऑफ डिसप्रोपोर्शनेट एसेट. जैसा कि मैंने आपको बताया कि मोस्ट ऑफ द एम्प्लॉई यही केसेस में होते हैं, तो आई विल नाउ गोइंग टू स्पेल आउट द डेफिनेशन ऑफ डिसप्रोपोर्शनेट एसेट. व्हाट इज डिसप्रोपोर्शनेट एसेट? तो प्लीज लिसन केयरफुली. द डिसप्रोपोर्शनेट एसेट ऑफ एन एम्प्लॉई और ए वर्कर ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन ड्यूरिंग अ चेक पीरियड इज सेट टू बी डिसप्रोपोर्शनेट इफ द वैल्यू ऑफ सच असेट्स is more if the value of the assets is more than the difference between the income from his known sources and the expenditure incurred during that check period. Abhi isko main thoda sa aapko explain karunga. Suppose ek check period hai January se lekar December tak, usme jo assets ka value ek employee ka wo 50 lakh hai aur uska jo known sources of income hai, सपोज हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं, एक सैलरी है और उसने कोई लोन लिया है, सैलरी 10 लाख रुपए है और लोन उसका है 35 लाख. सपोज 35 और 10 होता है 45 लाख्स. उसका वैल्यू ऑफ असेट्स है 50 लाख्स और उसका एक्सपेंडिचर इनकर किया है उसने 42 43 लाख ही ओनली एक्सपेंडिचर इनकर किया है.
इसका मतलब है जो उसका नॉन सोर्सेस ऑफ इनकम है इंक्लूडिंग बोरोविंग एंड जो एक्सपेंडिचर है उससे ज्यादा वैल्यू का असेट्स का वैल्यू आता है तो इट विल बी ट्रीटेड एज ए डिसप्रोपोर्शनेट असेट. उसका डेफिनेशन भी दिया है बिकॉज दिस इज द वेरी सीरियस डेफिनेशन विच डेफिनेशन सीरियस वर्ड विच एवरी पब्लिक सर्वेंट शुड नो व्हाट इज डिसप्रोपोर्शनेट असेट. उसका डेफिनेशन आपको मालूम होना बहुत जरूरी है. देन आई विल कम बैक टू द प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस. व्हाट इज द प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस. मोस्ट ऑफ द विजिलेंस केसेस में इंक्वायरीज होता है, डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स होता है, डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज होता है. तो यहाँ पे देर इज नो डेफिनेशन ऑफ प्रिंसिपल नेचुरल जस्टिस एज सच. जो आर्टिकल 3112 में प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के बारे में कुछ कहा गया है दैट आई विल शेयर विथ यू. पब्लिक सर्वेंट को इसके बारे में एक क्लियर कट गाइडलाइंस है. नो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट ऑफिसर और एम्प्लॉई शाल बी डिमोशन, उनका कोई डिमोशन या उनको सस्पेंड नहीं किया जाता जब तक कि उनको ऊपर जो चार्जेस है उनको बताया जाए और उनको पूरी तरह से समझ ले, तभी जाके ही उनको आप उनको सस्पेंशन या डिमोशन कर सकते हैं. तो दैट इज अ प्रोटेक्शन गिवन बाय दिस थिंग. अभी इसमें तीन चीजें हैं. पहला चीज तो है नो वन शाल बी अ जज इन हिज ओन कॉज. इसका मतलब ऐसा होता है कि मेरे केस में मैं जजमेंट नहीं दे सकता हूँ. इसका एक लाइव एग्जाम्पल मैं आपके साथ शेयर करूंगा. आपने शायद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है तरुण गोगोई साहब के पहले जो थे मिश्रा साहब थे, इफ आई एम नॉट मेकिंग एनी मिस्टेक शायद सीजेआई मिश्रा साहब थे, तो उनके अगेंस्ट में उनके जो जूनियर जस्टिस थे उनके उन्होंने कुछ कंप्लेंट फाइल किया था. शायद आपको मालूम होगा वो जजमेंट कंप्लेंट इज अगेंस्ट द चीफ जस्टिस एंड ही इज मेकिंग जजमेंट अगेंस्ट द कंप्लेंट. तो ऐसे केस में आप आपके खिलाफ का जजमेंट नहीं दे सकते. दैट इज अगेंस्ट प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस. दैट मींस नो वन शैल बी अ जज इन हिज ओन कॉज. सेकंड थिंग इज दैट नो वन शैल बी कंडेम्ड अनहर्ड. किसी को बिना सुने उसको पूरा अपॉर्चुनिटी दिए बिना आप उसके अगेंस्ट में कोई एक्शन नहीं ले सकते. एंड द थर्ड लास्ट बट नॉट द लिस्ट इट इज दैट दी जो हम लोग जो प्रोसीडिंग्स कर रहे हैं ये सब होना चाहिए कि आप लोग पूरा प्रोसीजर फॉलो किया है. ना कि सपोज मेरे अगेंस्ट में कोई इंक्वायरी चालू हुआ और मैंने एक्सेप्ट किया कि नहीं आई एग्री विद दी फाइंडिंग्स एंड ऑल दैट थिंग्स, तो ऐसा नहीं कि आप सीधा उसको पनिशमेंट दे दो. इट्स नॉट लाइक दैट. यू हैव टू हियर एंड यू हैव टू कैरी आउट द प्रोसीडिंग्स प्रॉपरली इन अ डिफाइंड मैनर. दिस इज व्हाट इज एज फार एज द प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस इज कंसर्न्ड. नाउ आई विल कम बैक टू द CDA rules of your organization. So what is expected from employee while working in any organization? आपके CDA role मेरे से शेयर किए हैं तो आपके जो ये है सोनोने साहब ने मेरे से CDA rule define किया था. So just I will share with you. इसमें मेरे को CVO साहब को विजिलेंस डिपार्टमेंट को और HR डिपार्टमेंट को सम ऑफ द थिंग्स विच आई वुड लाइक टू ब्रॉट योर अटेंशन इज दैट सर DPE एक मार्च 2017 में DPE ने एक सर्कुलर निकाला है डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक इंटरप्राइजेस. उसने मॉडल कंडक्ट डिसिप्लिन एंड अपील रोल को पूरा अमेंड किया है सर. तो उसके हिसाब से इट इज एक्सपेक्टेड दैट ऑल PSU शुड अमेंड दी CDA रूल्स. Now I'll show you your property return जहाँ पे खाली immovable property 15,000 के ऊपर रहेगा. ये नहीं दिखा. एक मिनट. Stop share कैसे करना है. एक मिनट. Just a minute. I think your CDA rules are not able to see. I'll just see. Stop share करना पड़ेगा. Sorry, I was just talking about the conduct discipline and appeal rule. So it is requested that आपका जो इसके बारे में conduct rule में आपने 30 और 30 में clear cut लिखा है. It is pertaining to the property return 31 में and movable and immovable property बारे में भी लिखा है. As I understood from श्री सोनोने साहब is that the your immovable property return का जो value है 15,000 के ऊपर आप लोगों को शायद intimate करना पड़ता है. But it is, I would like to brought the attention of the HR as well as vigilance team is that based on the recent OM, DPE OM 28 March 2017, it is required that the CPSU should amend the CDA rules. Accordingly, we have also amended our CDA rules.
तो इट इज सीन फ्रॉम योर सीडीए रूल दैट योर सीडीए रूल सर सीडीए रूल्स आर रिलेटेड टू द 2005 इयर्स इट वाज अमेंडेड इन आई थिंक 2005 इयर्स तो उसको लेटेस्ट जो अमेंडमेंट है डीपीए रूल के हिसाब से अमेंड करना बहुत जरूरी है दो तीन चीजें है सर उसमें एक तो इमूवेबल प्रॉपर्टी शेयर्स ट्रांजेक्शन जैसा कि हमारे यहाँ पे है ट्वाइस द बेसिक सपोज मेरा बेसिक 50,000 है तो 1,00,000 के ऊपर यदि मैं ट्रांजेक्शन करता हूँ शेयर्स में तभी आपको इंटीमेट करना है वेयर एज इन योर केस इट इज सीन दैट ओनली 50,000 के ऊपर इमूवेबल मूवेबल प्रॉपर्टीज का ट्रांजेक्शन आपको इंटीमेट करना पड़ता है एवरी नाउ एंड देन देन आपका जो सीडीए रूल में आपने इसके बारे में इमूवेबल प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी बारे में भी क्लियर कट डिफाइन किया है ए बी सी डी में तो दीज आर दी एरियाज वेर आई वुड लाइक टू ब्रॉट द अटेंशन ऑफ ऑल द पार्टिसिपेंट दोज हु आर नॉट फ्रॉम एचआर एंड विजिलेंस दैट यू शुड रीड दिस सीडीए रूल थरली एटलीस्ट वंस इन अ दिस थिंग बिकॉज दिस इज द बाइबल व्हाइल वर्किंग इन एन ऑर्गेनाइजेशन लाइक वाज वी हैव आवर फंडामेंटल सुप्रीम कोर्ट हमारा जो ये है घटना है वैसे ही आप ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हो तो इट इज एक्सपेक्टेड दैट यू शुड गो थ्रू दिस सीडीए रूल्स थरली विच वुड गिव द गाइडलाइंस व्हाइल वर्किंग इन यूर ऑर्गेनाइजेशन इन ऑल एस्पेक्ट्स नो नीड टू आस्क टू एनीवन इफ यू गो थ्रू दिस सीडीए रूल्स तो दीज आर ऑल द एरियाज वेयर आई वुड लाइक टू ब्रॉट यूर अटेंशन पर्टेनिंग टू द सीडीए रूल्स इज कंसर्न एंड देन विल दिस इज वॉट आई वॉन्ट टू जस्ट शेयर माई व्यूज फ्रॉम द सीडीए रूल पार्टीज कंसर्न Then I will again come back to the our presentation slide. Yeah, so these are all the things which I would like to brought your attention and I tried my level best to convey to do whatever knowledge I have gained during my span of 2.5 years in vigilance. This is all as far as the general vigilance part is concerned. And now I think if there is any questions, then we can go for the question answers. Hello. Yeah, if there are any questions to the participants, you all are requested to please ask the faculty. You can ask the question one by one. We can answer the questions. Okay, thank you, Mr. More. Yes, that sir. Was a very informative lecture on your part. I just have a small query regarding censure. When yes, you sir. Impose a censure, sir. I believe that under 7F, the sealed cover is not opened. Is it true? Yes, sir. Hena, so a penalty is imposed, so the sealed cover will not be opened. Sealed cover will not be opened. But there is a separate circular which says that in case of a minor penalty. Sir. Am I visible? Yeah. In case of a minor penalty, vigilance clearance has to be withheld for 3 years, and in case of a major penalty, for 5 years. That is so what is the locus of that? Yes, sir. What you are saying is correct. It is a clear-cut guideline by DOPT. Once you impose the minor penalty, then that part I missed out, sir. You are rightly pointed out, sir. Once you receive the minor penalty, then you will not issue the vigilance clearance for 3 years. And in case of major penalty, no, it is for 4 years. So then what happens to the promotion then? Sir, under such circumstances, your promotion will be kept under sealed cover only, sir. Because that what? Unless when you are putting, you are not receiving the vigilance clearance, then you will not entitle for to undergo for promotion, sir. But isn't that a bit unfair? But sir, since you have not got the vigilance clearance, it is deemed fit that you are not you will not be considered for promotion, sir. It is unfair on the part of this principle of natural justice, if you say. But by virtue of the procedures. If you are under minor penalty, then from the date of penalty, you will not be eligible for the promotion. For even if you go for the promotion, it is further different part that you will not be considered or all that thing. But under such circumstance, you will not be considered for 3 years, sir. That is fine. See, the day you are the penalty is imposed, I am talking specifically about censure. Yes, sir.
सेंश्योर में देर इज नो डेफिनेशन एज सच सर, कितना टाइम के लिए देर इज नो पीरियड, देर इज नो पीरियड फॉर सेंश्योर, इट इज रिक्वायर्ड टू बी डिसाइडेड बाय द डीपीसी कमिटी सर, बिकॉज़ सेंश्योर के बारे में कुछ लिखा नहीं है सर इसके बारे में, जैसा कि माइनर पेनल्टी और मेजर पेनल्टी में क्लियर कट डिफाइन है, सेंश्योर के बारे में कितना समय तक आपको ये करना है, विथहेल्ड करना है या प्रमोशन नहीं देना है, वो सब क्लैरिटी नहीं है सर। तो क्योंकि उसका कोई करेंसी तो है नहीं सेंश्योर का, देर इज नो करेंसी। यस सर, मान लीजिए आज अगर हम सेंश्योर लगाते हैं तो व्यक्ति जो है जो ऑफिशियल है वो तो कल से इज एलिजिबल फॉर प्रमोशन। यस सर, यस सर, it is required to be decided by the DPC committee sir, it is the duty of the DPC to take a view on this thing since there is एक और issue आता है जो अभी हम लोग property return check कर रहे हैं ना, जैसे आप कह रहे हैं 20% check करना है as per CVC guideline। Yes sir, तो usually we find कि जो उसका market rate लिखा हुआ है ना, हाँ सर, वो तो check करने का कोई system ही नहीं है हमारे पास market। अब मान लीजिए undervalued लिख दे कोई, नहीं सर, दैट्स द रीजन व्हाट आई, इट इज इन गाइडलाइंस फॉर, बिकॉज सी जनरली वी आस्क फॉर द एप्रोक्सिमेट वैल्यू ऑफ द प्रॉपर्टी, बिकॉज एवरीवन मे नॉट बी नोइंग व्हाट इज द, वी पीपल दोज हु आर लिविंग इन द सिटीज वी यूज्ड टू गेट द डिटेल ऑफ द मार्केट रेट फ्रॉम द लाइक टाइम्स ऑफ इंडिया वेंसडे एडिशन, वी गेट द मार्केट रेट्स, बट अपार्ट फ्रॉम दैट व्हाट आई टोल्ड यू इज दैट एवरी स्टेट गवर्नमेंट इज हैविंग द रेवेन्यू डिपार्टमेंट ऑफ द एवरी स्टेट गवर्नमेंट जनरली यूज्ड टू पब्लिश द रेडी रेकनर रेट, you may be a circle rate, you call that the circle rate, circle rate sir, in Maharashtra it is called as the ready reckoner rate, so based on the ready reckoner rate you will able to find out the rate of the property sir, and what we have to do is you have to just simply multiply the rate by the your property area, you will get the value of the property sir, there are the sir, rate coming to the income of spouse like yes, you are sir. Mentioning see yes. Spouse has actually got two sources of income. Yes sir, I might be investing some money in the name of my spouse and some is yes sir the, original income of the spouse. Huh. I don't think we should get into the original income of the independent income of the spouse. Sir, if you are making investment in your spouse or dependent names, then it is required to be disclosed. Yeah, then it is okay. Yeah. Then it is required to be disclosed. If you are but if it is from the original income, then independent. Then it is not required, sir. But if you are making investment, since you are a public servant or you are, then it is required to be disclosed. Fine. Okay, thank you. Yes, sir. Any other question? Any other question to any of the participants? So is it okay if we end the session here? CVO sir, would you like to again throw some light on this area? Which area? What? Would you like to share some more thoughts to the participants? With the participants? No, we can do that later. I think we have already exceeded that time. Okay. But Mr. More has been very thorough in the subject and has given a very detailed, you can say, you know, compilation of all the rules and everything. And we need to work on that CDA rule. What he has pointed out that, unfortunately, the thing is, the benchmark we have is of 15,000 rupees. And actually, I always knew that it is twice the basic pay. But right, sir, that is what we missed. Sir, I will share the DPE guidelines also with you. Do we have HR people here? No, we don't have. But do we have HR people here? So right now, I've not been able to see the participants. I'll go to the participants list and see. But of course, this is a recorded thing and we will share the record. Actually, it has to be a one-line directive. Even they are so busy, na? That we just take the link of that, the model CDA rule from the PSE website and our CDA rule. And then we just tell them to bring it at par with that. Okay, sir. Yeah, no. Let us not send the whole recording to them and then they will not listen to anything. No. So if we can take away only one, at least one learning from this presentation of Mr. More is that our CDA rule should be in sync with the model CDA rule. I don't know how I missed it, but actually I was aware of it. Yes. Thank you for pointing it out. Sir, in fact, I would like to share you that this, as per the BSET recent guidelines, that twice the basic has been increased to 6 times basics pertaining to the share transaction, sir. As far as our management is concerned, pertaining to the share transaction, sir. But it is a very clear-cut guidelines by DP that all CPSE should modify their CDA rule. Because if you see, sir, 15,000 is hardly anything. Then unnecessarily, it will become a burden of the papers in HR department, sir. I know. Yeah. Yeah, you are correct. In order to avoid all these things, we need to do it immediately. Right, sir. We need to do it immediately. Sir, before if there is no any questions, I would like to say something.
I am thankful to CVO sir for giving me an opportunity to share my knowledge to entire RCF management, and to the best of my ability, I tried to did best to the my assignment. In fact, I was planning to give this. Generally, I used to give this presentation in an open forum, but since because of the COVID and all these this thing, we have some restrictions, so it was held in online forum. If there is any missed out or if something, I express for my sincere apology for the same. And I hope this presentation will help to you in all sense, in all the areas where you are. In fact, my proficiency is in education part. See, Sonone Saab was asking for giving the presentation pertaining to the commercial procedures. So we would be need to give that presentation, sir. We have a team of techno-commercial officer who used to give generally, it is actually a one-day program, sir, wherein we used to cover the generally 1.5 hours for this general vigilance work. Then apart from that, we used to cover the three aspects, as I told you, pertaining to the pre-tender, tender and tendering stage. If you feel, then we can definitely go for that, sir. Thank you very much. Once again, thanks a lot. On behalf of RCF, we would like to thank you, More, sir, for facilitating our participants. And as CVO sir said, you have given us an in-depth knowledge in a very short span. And your career also has been in the vigilance department from 2018. So in this past 2 years, you've really been able to update your knowledge and skills and have facilitated us. I would like to also mention here to all the participants that Mazgaon DOC has extended this kind gesture from their side. And this session has been done free of cost by Mazgaon DOC. So thank you, Mr. More, for this gesture and this facilitation. Thank you to all the senior dignitaries who have attended this session, along with all the participants, for making this webinar a success and getting an updated knowledge from Mr. More. Thank you. We end the session here. Thank you so much.